अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं ब्लैक पेपर चिकन। 4 चम्मच ऑयल, 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, सफ़ेद ज़ीरा 1 चम्मच, और इनको हमने भून लेना है। आधा किलो चिकन, इसको वाइट होने तक हमने भून लिया है। गरम मसाला हाफ टी स्पून, हाफ 1 टीस्पून काली मिर्च, हस्बे जायका नमक। हमने 2 गिलास पानी डाला है चिकन गलाने के लिए। चिकन हमारा तैयार हो गया है। ब्लैक पेपर चिकन तैयार है।